आयशा मोना कैसी हो? तबीयत ठीक है? हाँ, आपकी तबीयत सही है, मैं ठीक हूँ। हाँ मैं भी हूँ। रुको मैं आप दोनों के लिए पानी लेके आती हूँ। यार ये घर बहुत अच्छा है। रुको लाएगी हम ना उसको लाएंगे। हमें थोड़ा आपका घर दिखाओ। तो वो अभी आने वाली है। ये ले पानी। थैंक यू। राइला हमें आपका घर दिखाओ। हाँ हाँ क्यों नहीं, आ जाओ।